तो चलिए ऑल इन वन एसी इंस्टॉल के लिए आप लोगों को लेके जाते हैं और अधिक इन्फॉर्मेशन के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करें। चलिए नापते हैं। अब इंची टेप से इसका लंबाई है 37.5 इंच, इसका हाफ होगा आपका 17.5। इसको अच्छे से नाप ले, ये मिडिल में काम देते हैं, इसको मिडिल में लगाने के लिए। ओके, ये अब स्टैंड बैठा दिए हैं। अब स्टैंड देखिए, इसको लेवल से नापना बहुत ही ज़रूरी है, नहीं तो वह पानी लीकेज की जब इसको फाइनल करे स्टैंड को, इंडोर स्टैंड को, तो अच्छी तरीक़ा से इसका लेवल नाप लेना चाहिए जब फाइनल करे तो। विंडोर का कनेक्शन करे तो ये ध्यान रखे कि आपका लेन, न्यूट्रल और सीपी, जिसको स्टार्टेड बोलते हैं, उसको आराम से लगाएं, देख के लगाएं। ये कनेक्ट करते समय ये ध्यान रखें कि ये कौन सा तार न्यूट्रल में है, कौन सा सीपी में है। ये ध्यान रखना ज़रूरी होता है, क्योंकि अगर ये वायर अगर सही से कनेक्ट नहीं होगा तो ये इसका एरर मार देगा। ये ध्यान में हमेशा रखें। जो इंडोर पे तार कनेक्ट किए हैं वही वायर, वही सेम कनेक्शन आउटडोर में करना होता है। तो इस कनेक्शन के लिए आउटडोर पे जब होगा कनेक्शन तब आपको बताएंगे। इंडोर के पाइप के कनेक्शन बाहर करने के लिए आप एक चीज़ का ध्यान रखें कि होल सही जगह पे होना चाहिए। इसके लिए आप इंडिया का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। हमारा इंडोर फिटिंग हो गया है। अब चलते हैं आउटडोर का इंस्टॉलेशन की तरफ, जहाँ पे हम स्टैंड फिटिंग करने के लिए आउटडोर का बेस नाप लेते हैं। ये आउटडोर आपका 22 इंच है इनका बेस, और यही बेस 22 इंची आपका आउटडोर का स्टैंड के में लगाना है। ये देखिए स्टैंड लगाना स्टार्ट हो गया है। ये स्टैंड को लेवल से अच्छी तरीक़ा से लेवल करके लगा दें। एक चीज़ का ध्यान रखें कि जब इसे इंची टेप से नापे तो ये परफेक्ट 22 इंचेस होना चाहिए। स्टैंड का ये फिटिंग कर रहे, ये फास्टनर लगाने का 2 तरीका है। ये मैंने पहले फास्टनर को लगा लिया है, उसके बाद ठोक रहा है। या तो पहले फास्टनर लगा के करते हैं, इससे टाइम का बचत बहुत होता है ये फास्टनर ऐसे लगाने से।
बेंडर का इस्तेमाल बहुत ही आसान तरीका और बहुत ही यूज़फुल होता है। इससे आपके पाइप को कितना भी ताकत लगा के मोड़ दे, आपका पाइप पिंच नहीं होता है। अब इसे बराबर एक अनुसार से इसे लगा दे, कनेक्ट कर दे। ये ध्यान रखें कि वो हल्का सा भी लूज ना हो। अगर लूज होगा तो वो गैस लीकेज हो जाएगा। ये अब आउटडोर का पाइप कनेक्ट करते हैं। इसे लगाने के लिए भी हम वो पाइप बेंडर का इस्तेमाल करेंगे जो आसानी से मुड़ जाता है, जिससे पाइप पिंच होने का खतरा नहीं होता है। आप कितने भी ताकत लगा ले, वो पाइप पिंच नहीं होता है, चाहे आप जैसे भी इसे राउंड करें। ये हमारा आउटडोर का वायर नट कनेक्ट हो रहा है और एक मैंने कनेक्ट कर लिया। एक चीज़ का ध्यान रखें कि जब भी नट कनेक्ट करें तो उसे पूरा फुल टाइट करें और ध्यान से। यहाँ अब हम चलते हैं, थोड़ा सा गैस खोल देते हैं। जिसके पास अगर वैक्यूम ना हो तो वो सिर्फ वैक्यूम भी कर सकते हैं। वो दोनों ट्यूब से थोड़ा थोड़ा गैस प्रेशर छोड़ के और उसी गैस को निकाल दें, जैसे कि आगे आप देखेंगे। वैक्यूम कहा जाता है। इससे ये प्रॉब्लम नहीं होता है, जो गैस की पासिंग की आवाज़ जो होती है वो नहीं होते हैं और परफेक्ट कूलिंग भी देती है। तो अच्छी तरीक़ा से उसे कस ले। अगर वायर लूज रहेगा या कनेक्शन लूज रहेगा तो भी इन्वर्टर एसी कनेक्शन की जगह पे एरर मारता है, वो फिर कूलिंग नहीं करेगा, आउटडोर भी स्टार्ट नहीं होगा। तो जो वायर हमने इंडोर पे कनेक्ट किया था वही वायर आउटडोर पे भी कनेक्ट करेंगे, उसी जगह पे जिस जगह पे इंडोर का किए थे।